Hello kids, today I am going to explain you poem The Old Brown Horse written by M.F. Holmes. Children, this poem is about a horse who has grown old now. This horse is lame and half blind. ये जो घोड़ा है वो बूढ़ा हो चुका है, लंगड़ा भी है और एक आंख से उसे दिखाई भी नहीं देता, यानी वो एक आंख से अंधा भी है. Let's start with the poem. The old brown horse look over the fence. ये बूढ़ा भूरे रंग का जो घोड़ा है वो बाड़ के ऊपर से देख रहा है. In a very sort of way. वो घोड़ा जो है बहुत ही थका हुआ दिखाई दे रहा है. He seems to be saying to all who pass. जो उसके पास से गुजर रहा है वह कुछ उन्हें कहता हुआ नजर आ रहा है. Well, folks, I have had my day. वो क्या कह रहा है जाते हुए लोगों से कि दोस्तों मैं अपना दिन बिता चुका हूँ, मेरा दिन बीत गया है. I am simply watching the world go by. मैं साधारण ही दुनिया के लोगों को यहाँ से जाते हुए देख रहा हूँ, उन्हें अलविदा कह रहा हूँ. And nobody seems to mind. किसी को भी यह बात बुरी भी नहीं लग रही. As they are dashing past in their motor cars. क्योंकि वो अपने मोटर कार में बहुत ही जल्दी में हैं, कहीं जा रहे हैं. A horse who is lame and half blind. ये वो बात जो है वो घोड़ा कह रहा है जो कि लंगड़ा है और एक आंख से अंधा है. The old brown horse has a shaggy coat. ये बूढ़ा भूरे रंग का जो घोड़ा है इसके बालदार चमड़ी है. But once he was young and trim. जब वो जवान था तब उसके बाल समय समय पर काटे जाते थे. And he used to trot through the woods and lane. वो अपनी दुलक की चाल से जंगलों में गलियों में घूमता नजर आता था. With the man who was fond of him. वो उनके साथ घूमता नजर आता था जो लोग उसे बहुत पसंद करते थे. But his master rides in a motor car. अब उसका जो मालिक है वो मोटर कार में घूमता हुआ नजर आता है. And it makes him feel quite sad. ये देखकर उस बूढ़े घोड़े को बहुत दुख होता है. When he thinks of the days that used to be and all of the times they had. बूढ़े घोड़े को दुख क्यों होता है? उसे वो दिन याद आते हैं जब उसका मालिक उस पर बैठकर घूमने जाता था. Sometimes a friendly soul will stop near the fence where the tired old had. कभी कभी कुछ मिलनसार लोग जो हैं वो उसकी फेंस के पास आकर रुकते हैं जो कि वो भी बूढ़े हैं और थके हुए हैं. Rest wearily on the topmost bar. उस बाड़े की टॉप सबसे ऊपरली बार पर अपना सर रखकर अपनी थकावट को दूर करना चाहते हैं. And a friendly word is said. और दोस्ती के रूप में प्यार भरे शब्द कहे जाते हैं. Then the old brown horse give a little sigh. जब उसके साथ घोड़े के साथ कोई प्यार से बात करता है तब वह बूढ़ा घोड़ा अपना दुख व्यक्त करना चाहता है, उनसे विलाप करना चाहता है. As he feels the kindly touch. जब उसके ऊपर कोई प्यार से हाथ फेरता है of a hand on his mane.
और हिज शैगी कोट, अपने हाथ से घोड़े के गर्दन के लंबे जो बाल होते हैं उन्हें मेन कहते हैं, उनके ऊपर हाथ सहलाता है। एंड ही डजंट माइंड सो मच, उसे बिल्कुल भी बुरा नहीं लगता। सो इफ यू पास बाय द फील्ड वन डे, अगर आप उस फील्ड के पास से कभी निकलो, जस्ट स्टॉप फॉर अ वर्ड और टू, उस घोड़े के पास एक दो शब्द बोलने के लिए जरूर रुको। विद द ओल्ड ब्राउन हॉर्स हु वॉज वंस एज यंग, उस वह बूढ़ा घोड़ा जो कि किसी समय में जवान था, अच्छे से काम कर सकता था। एंड एज फुल ऑफ लाइफ एज यू, वो तब उतना ही जिंदा दिल था जैसे कि आज आप लोग हैं। ही विल लव द टच ऑफ योर सॉफ्ट यंग हैंड, आप अगर उसके शरीर पर, उसके बालों में प्यार से हाथ फेरोगे तो वो उसे बहुत अच्छा लगेगा। एंड आई नो ही विल सीम्स टू से, मुझे पता है वो ये कहेगा, ओ थैंक यू फ्रेंड फॉर द काइंडली थॉट, वो कहेगा दोस्तों बहुत धन्यवाद, आपने मेरे बारे में सोचा। फॉर अ हॉर्स हु हैज हैड दिस डे, उस घोड़े के लिए जो कि अपना दिन बिता चुका है। We should love and care for old people and animal. Children, from this poem we came to know that we should love, care for the old people and animal around us.